बहुत जगह इसे पानी पूरी कहते हैं और बहुत जगह इसे गोलगप्पा, जो भी कहो, पर इसे बनाना बड़ा आसान है। तो मैंने ले लिया है धनिया, पुदीना, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और बहुत सारा बर्फ और बहुत थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिक्सी में घुमा लेंगे। फिर इसे मिक्सी में घुमाने के बाद अब इसे निकाल लेंगे और फिर इसे निकालकर अपने स्वाद के हिसाब से डाल दो नमक, 1 चम्मच अमचूर पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। तीनों को ही अच्छी तरह से मिलाकर नींबू को आधा काट लेंगे और इसे पूरा डाल देंगे। फिर नींबू डालने के बाद मैंने ले लिया है 2 उबले हुए आलू। फिर आलू को मैश करके नमक, जीरा पाउडर, नींबू और थोड़ी सी हरी चटनी डाल देंगे। फिर उबले हुए आलू के साथ इसे भी अच्छी तरह से मिला लो और फिर इसे भर लो पूरी में। अब आप पूछोगे कि पूरी की रेसिपी कहाँ है, तो पूरी की रेसिपी मैंने पहले बता दी है, आप जाके चेक कर सकते हैं।